ये क्या है? ये बाइक ना ऐसा लग रहा है, पूरा बाइक ना ऐसे खड़ा है, टायर पे खड़ा है ऐसा लग रहा है। कॉन्फिडेंस तो आ ही जाता है इसके बाद। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम फिर से जैसे ये बाइक ना मेरी जान लेके छोड़ेगा, अभी जेब खाली होने वाला है। तो आज हम लोग लगवाने वाले हैं NS200 पे। त्रिपुरा में मैंने तो नहीं देखा है किसी को। NS200 पे 150 सेक्शन का टायर लगवाएंगे। ये बड़े बड़े, ये मोटे मोटे टायर। अभी ये देखो पूरा घिस चुका है, ऐसे घिस गया ना, क्या बताऊँ, पूरा घिस चुका है, कुछ नहीं बचा इसमें, अब कुछ नहीं बचा इसमें। तो वो आज लगवाएंगे 150 सेक्शन का, और सामने 110 सेक्शन का टायर लगाऊंगा। तो आज का पूरा ब्लॉग जो है वो इसी बारे में होने वाला है। तो भाई जेब तो फटने वाली है, मिलते हैं रोड पे। हमने ले लिया है सीएट का राइड जूम 150 जूम राइड 110 करोड़। तो अच्छा ही है। मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ। लो चलो, अभी हम लोग को मिल गया है टायर अच्छे दाम में। चलो लगवाते हैं अभी इसमें। नहीं, मैं नहीं मानता। तो ये एक मैकेनिक मिला है, तो हम लोग यहाँ पे फिटिंग करवा रहे हैं। और दुकान के 10 चक्कर लगाने के बाद, जगह जगह 4-5 जगह जाने के बाद ये दुकान मिला है। सब लोग बोलता है कि 150 के सेक्शन नहीं लगेगा, तो मैंने इनको भरोसा दिलाना पड़ेगा, भाई लगता है, मैं पागल नहीं हूँ, मैं भांग खा के नहीं आया हूँ। फिर वो लोग बोलते हैं KTM का टायर इसमें कैसे लगेगा। अरे मैंने बोला भाई लगेगा, तू लगा के तो देख, लगेगा। और फाइनली जाके ये दुकान मिलता ही है। दुकान वालों ने भी ऐसी मेरी बजाई है, ऐसी बजाई है। इन लोगों ने काट काट के, पीट पीट के, पता नहीं कैसे करके टायर के ऊपर कूद के, पता नहीं कैसे फिटिंग करा। मैंने इनके दुकान में मशीन देखी, मुझे लगा ये इन लोग का मतलब टायर फिक्स करने का मशीन है, लेकिन ये तो बड़ा टायर लगाने के लिए मशीन है भाई। धोखा खा गया। फिर भी इन लोगों ने लगा दिया जैसे तैसे करके, लेकिन भाई बहुत गंदी हालत करके लगाई है इन लोगों ने। मेरी जो रिम है, रिम का जो पेंट है वो साइड साइड से थोड़ा थोड़ा चला गया, पता नहीं कैसे किया इन लोगों ने, बट बहुत गंदी तरीके से, कुत्ती तरीके से लगाया इन लोग ने। बट चलो, होपफुली मेरा ये लग गया अच्छे से, सक्सेसफुली लग गया। उसके बाद अभी हम लोग इसको टेस्ट करेंगे अभी। और प्राइस की तो क्या ही बात करें, उसके बाद मैं दोबारा टायर पे वीडियो बनाऊंगा, तब जाके सारे प्राइस वाइस बताऊंगा, रिव्यू सब करूंगा मस्त। अभी तो बस एक बार चला के देख लेता हूँ, उसके बाद बताऊंगा कैसा है टायर, सच में चलने में कैसी है वो मैं बताऊंगा। हाई प्रोफाइल टायर, सही है, बड़ा बड़ा लग रहा है ना। वन एक्स पे ही होगा।
मेरे को जाना पड़ेगा। क्या है ये क्या है? ये बाइक ना ऐसा लग रहा है, पूरा बाइक ना ऐसे खड़ा है, टायर पे खड़ा है, ऐसा लग रहा है। इसको ट्विक कर रहा हूँ, इतना जा रहा है, इतना जा रहा है, मतलब पूरा जिसको ना लीन कर रहा हूँ ना, वो उसी एंगल पे है, एकदम मेंटेन। बहुत बढ़िया। बाकी और डेप्थ में रिव्यू करेंगे। अभी तो जस्ट लगा है, इसको और इन डेप्थ में रिव्यू करेंगे। लेकिन चौड़ा टायर लगाने के बाद ऐसा लग रहा है कि बाइक पूरा टायर पे खड़ा है, मतलब इतना बड़ा टायर की स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गया। और मैं ऐसे इसको ऐसे निम्बल कर रहा हूँ, उसके बाद भी ना मतलब काफ़ी अच्छा लाइन मेंटेन करता है, तो कॉन्फिडेंस तो आ ही जाता है उसके बाद। अभी इसके कॉन्फिडेंस तो आता होगा। So please Sabarakarai Sarakap whatever. Please I want to reach 1 million